क्या आपको शदीद खांसी है? शदीद खांसी की वजह से जो है सारी सारी रात नींद नहीं आ रही, तो आज आपके लिए एक और न्यू टोटका लेकर हाजिर हुई हूँ। और उसके साथ साथ जो है आपको खांसी के साथ साथ गले में दर्द है। क्या आपके बच्चे रात भर खांस खांस के सो नहीं पाते हैं? ज़ुकाम बहुत शदीद हो रहा है और उसकी वजह से आपके सर में दर्द है और खांस खांस के जो है आपके सीने में भी दर्द है, तो बेहतरीन से टोटके के साथ मैं हाजिर हुई हूँ। आज हम अदरक के इस्तेमाल से बेहतरीन खांसी का एक ऐसा टोटका तैयार करेंगे जिससे आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे पहले जो है टिप 1 आपके आगे शेयर करूँगी। तो आपको ले लेनी है अदरक और अदरक को कटिंग कर लेना है, भले आप चॉप की सूरत में या स्लाइस की सूरत में, ठीक है। और उसके साथ साथ जो है आपको एक पतीले के अंदर पानी ऐड करके उसके अंदर के कुछ टुकड़े डाल देने हैं। उसको अच्छे से पका लेना है कि 1 कप रह जाए। और उसके साथ साथ जो है इसके अंदर जो है आप इसको छान के निकाल लीजिए। 1 टेबल स्पून शहद का इस्तेमाल कीजिए और नींबू निचोड़ के ये कावा आपको दिन में 3 मरतबा ज़रूर पीना है। सेकंड टिप की तरफ हम हाजिर होते हैं। तो आपको अदरक का जो है जूस ले लेना है 2 टेबल स्पून की करीब, और उसके अंदर जो है 2 चुटकी जो है पिसी हुई काली मिर्च को ऐड कर देना है। और साथ साथ 2 टेबल स्पून के करीब जो है आपको ले लेना है शहद, और उसके साथ साथ आप इसको मिक्स करने के बाद आप इसको दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं। चलिए थर्ड टिप आपके आगे शेयर करती हूँ। सबसे पहले आपको अदरक को अच्छे से पका लेना है पानी के अंदर, और उसके साथ साथ आपको इसके अंदर अमरूद की कुछ पत्तियाँ ऐड कर देनी है। और उसके साथ साथ आपको 6 से 7 अदद काली मिर्च ऐड करके अच्छे से पका लेना है। लास्ट में आप उसको छान लीजिए। उसके बाद आप इसके अंदर शहद ऐड कीजिए और उसके साथ साथ लेमन जूस ऐड कीजिए। और ये टिप जो है आपको दिन में 3 से 4 मरतबा ज़रूर पीनी है। इंशाल्लाह सारी रात आपका बच्चा पुरसुकून सोएगा। बड़े हों या बच्चे हों, नींद अच्छी आएगी, आपको गले का दर्द ठीक हो जाएगा। बेहतरीन सा अदरक का ये टोटका आपको कैसा लगा? अगर आपको हमारा ये टोटका अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।